हम सभी लोग पहुंच चुके थे देवघाट के वाटरफॉल पे, क्योंकि बारिश में घूमने का मजा ही कुछ अलग होता है। हेलो एवरीवन, फाइनली हम घर से निकल चुके थे वाटरफॉल देखने के लिए। तो हम जंगल के रास्ते में ही थे, तो जंगल में पहुंचते ही हमने देखा तो वहाँ पे छोटा सा टोल नाका था। वो टोल नाका भरने के बाद ही हमें जंगल में एंट्री मिलने वाली थी। तो हमने वो छोटा सा टोल नाका भर दिया और हमें फाइनली जंगल में एंट्री मिल चुकी थी। तो जंगल के रास्ते में हम जा रहे थे, तो वहाँ पे हमने देखा तो बजरंगबली का मंदिर था। तो हमने दूर से ही बजरंगबली के दर्शन कर लिए। जो आप सभी लोगों ने बजरंगबली के दर्शन किए तो कमेंट में एक बार जरूर बजरंगबली लिख देना। फाइनली वाटरफ्लो की जगह पर पहुंच चुके थे गाइस, तो मैं आप सभी लोगों को दिखाने वाला हूँ वाटरफ्लो। तो गाइस तब तक के लिए आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और